गाइस हमने लिए, देखो क्या जेसीबी है। वाह, यो जेसीबी क्या, तो इसमें क्या शानदार लगती है हमारी जेसीबी। वाह, तो गजब की जेसीबी है। वाह गाइस, कितनी बढ़िया है। ग्रीन कलर की जेसीबी कितनी सो स्वीट लग रही है हमारी जेसीबी। वाह, क्या जेसीबी है। वाह देखो गाइस, कितनी बड़ी नदी है। वाह वाह, क्या जेसीबी है। वाह, ये देखो क्या आरसी कार, आरसी डंपर और एक ऑटो, इसे कितना बड़ा डंपर है गाइस। इस डंपर में भरेंगे मिट्टी। भरो। दो तीन डगले कीड़े, डगले भी नहीं उठ रही यार। वाह, क्या जेसीबी चलती है देखो। और ये रंगार बंगा। वाह, क्या गजब की जेसीबी लग रही है। और दो स्पाइडर वाला डंपर, पीछे खड़ी है मस्त रोडी कार, रिमोट कंट्रोल। बस चलाओ डंपर को। थोड़ी देर चलाओ, बढ़ गया। वाह, क्या डंपर चलता है गाइस। ये देखो, ये चला हमारा डंपर। वाह, क्या गजब का डंपर है। वाह, पीछे पीछे चल रही है मॉन्स्टर वाली कार। वाह, क्या डंपर है। वाह, क्या गजब का डंपर है, क्या कार है। ऊपर ऊपर में। वाह देखो, कितना गजब डंपर है। वाह, ब्लैक कलर की कार है, ब्लैक और रेड कलर की। वाह देखो, कितना माल भर के ले जा रहे हैं हम इसके अंदर। वाह, क्या गजब लगता है डंपर, ब्लू कलर का। वाह देखो, ओ गॉड, क्या बड़े बड़े टायर है डंपर के। देखो कितने बड़े बड़े टायर है। क्या गजब के टायर है गाइस हमारी डंपर के। और हमारी देखो कार की कितने रंग बिरंगे टायर है, सफेद वाले, चमकदार। वाह, कितने बढ़िया टायर है देखो। ओ गॉड, वाह देखो, इसमें देखो डंपर में दो आदमी भी बैठे हैं। देखो, अडे उतारने आकड़े आगे आगे से ओडे उतारने यार। होल उतारी दे, अरे उतार बाबू टेम अड्डी मुड्डी। वाह, क्या गजब की जेसीबी डंपर है। वाह, व्यूअर देख गाइस, क्या गजब लग रही है देखो। बस हम डंपर को कर दो खाली, खाली कर दी।